अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाईजान, हमारा इस्लामिक चैनल है, क्या आपसे कोई सवाल कर सकता हूँ? अगर जवाब आपने सही दे दिया तो ये छोटा सा गिफ्ट हमारी तरफ से आपके लिए। ज़हनी आजमाइश के सवाल आपसे जी पूछ सकता हूँ कुछ? जी पूछ। अच्छा, आपका नाम क्या है भाई? मोहम्मद सूफियान। मोहम्मद सूफियान, माशाल्लाह। आप यहीं रहते हैं क्या? जी, परमानेंट यहीं रहते अच्छा, अपनी शॉप भी है? जी। अच्छा, तो ये बताइए कि वो कौन सी नमाज है जिसमें अल्हम्द शरीफ और ना सजदा और ना रुकू होता है? वो जनाजे की नमाज। माशाल्लाह, ये आपने सही दे दिया। देखो, अगर ये मालूम नहीं होता तो हम बताते इसको, ठीक है? जी, बिल्कुल। वो सवाल ही ऐसे करते हैं ताकि नॉलेज हो, कोई इसमें शर्माने वाली बात सही नहीं। हाँ, पूछ। और ये बताइए कि वो कौन सी चीज़ है जो अल्लाह ताला ने यानी वो कौन सा जानवर है जो अल्लाह ताला ने सबसे पहले पैदा किया? सबसे पहला कौन सा जानवर ऐसा है जो सब जानवरों में सबसे पहले पैदा किया? दुनिया में या फिर दुनिया में। दुनिया में सबसे पहले अल्लाह ने कौवे को। किस जानवर में? कौवे को नहीं। कौवे को नहीं, इसकी मुझे अच्छा, पता। हाँ, कोई बात नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले जो जानवर पैदा किया है वो मछली को किया। अच्छा ना, तो इसमें कोई बात नहीं है। आपने एक बहुत अच्छा जवाब दिया और एक नहीं, क्योंकि ये ज़हनी आजमाइश के सवाल होते हैं, हर किसी को मालूम नहीं होते। हमसे ऐसे भी बहुत से भाई मिलते हैं जो हमसे ही सवाल करते हैं और ज़हनी आजमाइश के सवाल होते हैं कि हमसे भी नहीं बताए जाते। जी होता है। तो हर मसले का या हर बात का मालूम हर किसी को नहीं होता, सही किसी को। तो बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर, और ये छोटा सा गिफ्ट हमारी तरफ से आपके लिए। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।